Let me tell you some basic but very important welding parameters which should be followed while making a PEB. PEB के प्राइमरी मेंबर्स एक वेब और दो फ्लैंज को जोड़ के बनते हैं। ये वेब और फ्लैंज दो अलग अलग थिकनेस की प्लेट से कटते हैं और इसको वेल्डिंग से जोड़ा जाता है। अब इस वेल्डिंग का थिकनेस कितना होना चाहिए? ये जो 3 प्लेट्स है उसमें से जो हायर थिकनेस है उसका मिनिमम 50% आपका वेल्ड थिकनेस होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर दो फ्लैंज आपके 10 mm के एक 6 mm के वेब से जुड़ रहे हैं तो इसमें आपका हायर थिकनेस हुआ 10 mm जिसका 50% इज 5 mm, तो आपका वेल्ड थिकनेस शुड बी 5 mm। अब जो ये वेल्डिंग हो रही है इट शुड बी नॉन पोरस। पोरोसिटी को आप दो तरीके से चेक कर सकते हैं। फर्स्ट इज विजुअली, देख सकते हैं आप कि कहीं उसमें एयर गैप्स तो नहीं है। दूसरा, आप इसको नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट से भी चेक कर सकते हैं। जो नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट होता है इसमें एक पर्टिकुलर टाइप का पेंट आता है जिसमें आप मल्टीपल लेयर्स ऑफ पेंट स्प्रे करते हैं ऑन द वेल्डिंग, जिससे अगर आपके छोटे एयर गैप्स हैं वो एनहांस होकर आपको इजीली दिख जाते हैं। पीबी मेंबर्स में वेल्डेड जॉइंट्स आर परमिसिबल बट यू हैव टू मेक श्योर वेब और फ्लैंज के जॉइंट के बीच में मिनिमम 300 mm का गैप होना चाहिए।